हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ज़ीनो ज़ैक़ा। आज हम बनाने जा रहे हैं काढ़ा। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए काली मिर्च, अदरक, गुड़। यहाँ पर मैं गुड़ ले रही हूँ, आप शक्कर भी ले सकते हैं, कलौंजी, दालचीनी और चाय की पत्ती। और मैं ये कप से मेजर करते हुए 3.5 ग्लास पानी ले रही हूँ। अब हम एक ओखली में दालचीनी डालकर उसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। दालचीनी का पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास ये दालचीनी नहीं है तो। अब इसके बाद हम इसमें काली मिर्च डालकर इसे भी अच्छी तरीके से कूट लेंगे। आप यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें अदरक डालकर उसे भी अच्छी तरीके से कूट लेंगे। आप इसको ग्राइंडर में भी पीस सकते हो, लेकिन मैं वकली प्रेफर करती हूँ। हम एक पैन ले लेंगे, उसमें गुड़ डालेंगे और यह मिक्सचर डाल देंगे। अब इसमें हम चाय की पत्ती भी मिला देंगे। अब हम इसमें कलौंजी डाल देंगे और इसमें 3.5 ग्लास पानी डालेंगे। ये काढ़े के बहुत फायदे हैं, ये कोई भी फ्लू को अच्छे से ठीक कर देगा। सर्दी या फिर खांसी या गले में दर्द या गले में खराश, ये सब चीज़ों को ये काढ़ा ठीक कर देगा। अब हम इसको 10 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। आप यहाँ देख सकते हो इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है और इसे थोड़ा और पकाएंगे 5 मिनट तक। और फिर इसको हम एक छन्नी की मदद से छान लेंगे। हम इसे छानने के बाद इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएंगे। आप इसमें 1 चुटकी हल्दी भी मिला सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी और आपको पसंद आई। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और ज़ीनो ज़ायक़ा को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको और नोटिफिकेशंस मिल सकें।